الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات آداب زندگی سے متعلق مختلف آداب ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں آخری درس جو اس سلسلے کا ہوا اس میں ہم نے اجازت لینے کے آداب اس سے متعلق گفتگو کی تھی آج ہم بات کریں گے مجلس کے آداب یعنی کہیں بھی مل بیٹھتے ہیں بیٹھک سٹنگ یا میٹنگ تو کہیں بھی مجلس اگر جمتی ہے تو اس مجلس میں جاتے اور آتے ہوئے ہمیں کن آداب کا خیال رکھنا چاہیے اور مجلس میں کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے اسلام نے ہم کو کیا سکھایا ہے آداب مجلس سے متعلق سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ آدمی جب کسی مجلس میں داخل ہو یا مجلس سے نکلے تو آدمی کو سلام کرنا نہیں بھولنا چاہیے آپ مجلس میں داخل ہو رہے ہیں تو بھی سلام کریں اور جب چاہے مجلس ختم ہو رہی ہے تب نکل رہے ہیں یا درمیان میں آپ نکل کر جا رہے ہیں تو مجلس سے نکلتے ہوئے بھی سلام کرنا چاہیے سلام سلامتی کی دعا ہے سلام سلامتی کی دعا ہے تو جب آپ آ رہے ہیں تب بھی ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ میری طرف سے آپ تمام محفوظ رہیں میرے وجود سے آپ کا کسی قسم کا کوئی نقصان ہونے والا نہیں میری وجہ سے آپ میں سے کسی کو کوئی تکلیف ہونے والی نہیں اور جب مجلس سے نکل رہے ہیں تو آپ یہ گویا ضمانت بھی دے رہے ہیں کہ آپ لوگ سلامتی میں رہیں میری وجہ سے یہاں جو کچھ سنا کہا گیا یہاں سے باہر جا کر آپ کا کچھ نقصان میری وجہ سے ہونے والا نہیں ہے یہ بڑی اہم سنت ہے بڑا اہم ادب ہے کہ آدمی مجلس میں آئے تو بھی سلام کرے اور مجلس سے جب واپس نکلے تو بھی سلام کرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا انتہى احدکم الی مجلس فلیسلم جب تم میں سے کوئی آدمی کسی مجلس میں پہنچے تو سلام کرے فان بدا له ان یجلس فلیجلس اب مجلس کے پاس آئے تو آپ نے سلام کیا اور بیٹھنا چاہیں تو بیٹھیں واپس چلے جانا چاہیں تو چلے جائیں وہ آپ کے اختیار میں ہے سلام آپ کو نہیں سلام کرنا ہے لیکن اس کے بعد مجلس میں بیٹھنا نہ بیٹھنا آپ کی مرضی اس سے یہ بھی مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ مجلس چاہے آپ اس میں بیٹھنے کے لیے آئے ہوں یا اس کے پاس سے گزر رہے ہوں لیکن آپ کو سلام کرنا چاہیے جب کسی مسلمانوں کی کوئی مجلس ملی جلی دیکھیں تو آپ کو جو ہے وہاں سلام کرنا چاہیے اور وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں یہ بھی ادب سکھایا کہ جب مجلس سے نکلو تو بھی سلام کرو فَلَيْسَتِ الْأُولَى بِأَحَقَّ مِنَ الثَّانِيَةِ اس لیے کہ پہلے کے مقابلے میں زیادہ دوسرا سلام اہم ہے یعنی مجلس سے نکلتے وقت سلام کرنا زیادہ اہم ہے تو پہلا ادب جو اسلام نے ہم اور آپ کو سکھایا وہ یہ کہ جب کسی مجلس میں داخل ہوں یا مجلس سے نکلیں حتیٰ کہ کسی مجلس کے پاس سے گزر بھی ہو یعنی لوگ کہیں اکٹھا ہوں تو سلام کرنا نہ بھولیں یہ پہلا ادب ہے جو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو مجلس سے متعلق سکھایا بتلایا ہے دوسرا ادب جو ہم اور آپ کو اسلامی شریعت سکھاتی ہے وہ یہ کہ آدمی جب کسی مجلس میں پہنچے تو جہاں مجلس ختم ہو رہی یعنی لوگ بیٹھتے ہوئے جہاں تک پہنچے ہیں وہیں بیٹھ جائے لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر سب سے سامنے آ کر بیٹھنے کی کوشش کرنا یہ ناپسندیدہ چیز ہے ادب یہ ہے کہ جو لوگ پہلے آئیں وہ مجلس کی جو جگہ بیٹھنے کی اس میں سامنے کی طرف بیٹھیں جو سامنے آئے وہ سامنے بیٹھیں اور پیچھے آنے والا جہاں مجلس ختم ہو رہی ہے وہاں بیٹھ جائے یہ بھی ایک ادب ہے عام طور پر ہمارے معاشرے میں اس کا خیال اس ادب کا خاص طور پر خیال نہیں رکھا جاتا لوگ ایک طرح سے طے کر لیتے ہیں کہ میں چاہے پہلے آؤں یا آخر میں آؤں سب سے سامنے آ کے میں بیٹھوں گا نہیں اگر سامنے بیٹھنا ہے تو آپ کو پہلے آنا چاہیے اگر آپ کو سامنے بیٹھنے کا شوق ہے تو وقت سے پہلے آئیے جب آپ سب سے پہلے ہوں
लेकिन अगर आप ताखीर से आ रहे हैं तो मजलिस जहां खत्म हो रही वहां बैठना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम से हजरत जाबिर बिन समूरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि कुन्ना इदा अतैना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलस अहदुना हैसु यंतही बिहिल मजलिस। जब हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे तो जहां अल्लाह के नबी की मजलिस खत्म होती हम वहां बैठ जाते। इसका एक बड़ा फायदा यह भी होता है कि मजलिस में खलल नहीं होता, मजलिस में डिस्टर्बेंस नहीं होता और लोग जो गुफ्तगू सुन रहे होते हैं उनकी तवज्जो नहीं भटकती। लोग आम तौर पर बैठे तवज्जो से सुन रहे होते हैं, कोई एक आदमी आता है लोगों के दरमियान घुस के आके बैठता है तो बेसाख्ता लोगों की तवज्जो इधर उधर हो जाती है, तो गुफ्तगू करने वाले को भी खलल होता है, सुनने वाले को भी खलल होता है, मजलिस में किस्म की बेचैनी और इंतशार पैदा होता है। इसलिए इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ यह अदब है कि आपको मजलिस में शिरकत का हक है लेकिन मजलिस को डिस्टर्ब करने का, मजलिस में खलल पैदा करने का इख्तियार आपको नहीं है। आप मजलिस में जब जाएं, बैठक में जब जाएं, तो जहां आप बैठ रहे हैं वहीं बैठ जाएं। इस अदब का आपको ख्याल रखना चाहिए। कई मरतबा एक सूरत हाल ऐसी पैदा होती है कि कई मरतबा कोई अहम शख्सियत, कोई जिम्मेदार वगैरह आते हैं तो बीच मजलिस में उनको पूरे मजलिस में से गुजार के लाके सामने बिठाया जाता है। इससे परहेज करना चाहिए। यह हो सकता है कि वो आए तो उनको वहीं बिठा लें, जिनकी गुफ्तगू चल रही है उनकी गुफ्तगू खत्म करके फिर आप उनको लाके बिठाएं, या फिर यह कि रास्ता पहले ही से ऐसे बना के रखें कि आप उनको लाकर बिठाएं तो मजलिस में खलल पैदा ना हो। एक आदमी लोगों को फलांगता हुआ, जगह बनाता हुआ, ये किसी आदमी को आप लोगों को हटाते बचाते ला रहे, सारी मजलिस मुंतशिर हो जाती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का ये जो अदब था, नबी अलैहिस्सलाम की मजलिस का जो अदब था, इसका ख्याल रखना चाहिए। किसी दीनी प्रोग्राम में हो या किसी आम अवामी प्रोग्राम की बात हो, यह तरीका यह हो सकता है कोई भी आदमी आ रहा है तो उसको वहां पीछे अदब से एहतराम से बिठा लीजिए, उसके शायन शान एहतराम कीजिए। जैसे ही एक आदमी की गुफ्तगू खत्म होकर दूसरा आदमी आने वाला, दो के दरमियान जो वक्फा होता है उसमें आप लेकर बिठाइए लाकर, इस तरह कि लोग जब तक कोई बोल रहा है लोग उसको सुने। और जब मजलिस में लोग एक आदमी से दूसरे आदमी की गुफ्तगू सुनने की तरफ मुंतकिल हो रहे हो उस वक्त जिनको बिठाना है उठाना है ये आप कर लें। तो ये एक और अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया कि मजलिस में आदमी को चाहिए कि जहां मजलिस खत्म हो वहीं पर आदमी बैठ जाए। तीसरा अदब इस्लामी शरीयत ने यह सिखाया कि आप मजलिस में से किसी को उठाकर उसकी जगह नहीं बैठ सकते। किसी भी आदमी को उठाकर उसकी जगह पे आप बैठें, इस्लामी शरीयत ने इससे मना फरमाया। अलबत्ता इसका हुक्म दिया नबी अलैहिस्सलाम ने कि अगर कोई आदमी आ रहा है तो आप मजलिस में किसी को उठाने के बजाय लोगों से कहें तफस्सहु व तवस्सहु, भाई थोड़ा सा हट जाएं, थोड़ी सी जगह बना दें। तो आप यह गुजारिश कर ले सकते हैं कि थोड़ा सा हट जाएं, जगह दें, लोग कहीं बीच में आके एक दो बैठ जाएं, यह मुमकिन है। लेकिन जो पहले आकर मजलिस में बैठा हुआ है उसको जगह पर से ना उठाएं। अगर आपके हिसाब से आपकी शादी ब्याह की मजलिस है या आपके अपने घरेलू कोई मजलिस है जहां आपके खास कोई मेहमान बैठने जरूरी हैं तो वो जगह पहले ही से आप खास कर दीजिए। आपका घरेलू मामला है, आपके अपने खानदानी मसाइल हैं, किसी अहम शख्सियत को, खानदान के बुजुर्ग को कोई जगह देना चाह रहे वो जगह खास कर लीजिए। लेकिन पहले लोगों को बैठने दे दें फिर उसके बाद उठाकर किसी को बिठाएं, यह इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा है। आपको ज्यादा से ज्यादा छूट इसकी है कि बैठे हुए लोगों से आप कहें कि थोड़ा सा आप खिसक जाएं, थोड़ा सा हट जाएं, थोड़ी सी जगह बना लें ताकि किसी को आप बिठाना चाहें तो बिठा दें। लेकिन किसी आदमी को उठाकर उसकी जगह से बिठाना, इससे मना किया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला रिवायत फरमाते हैं कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया ला युकीमुर रजुल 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 मिन मजलिसिहि थुम्मा यजलिसु फी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक आदमी दूसरे आदमी को उसकी जगह से उठाए और फिर खुद उस जगह पे बैठ जाए। वलाकिन तफस्सहु व तवस्सहु, अलबत्ता यह हो सकता है कि हटकर थोड़ी जगह बनाकर लोगों को जगह दे दें। यह भी एक अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया। सुनन तिर्मिजी वगैरह में एक रिवायत है, सुनन तिर्मिजी वगैरह में एक रिवायत है जिसमें एक और अदब बताया गया है, लेकिन ये रिवायत ज़ईफ है बाज़ अहले इल्म की नजर में। बाज़ अहले इल्म इसे साबित है मानते हैं, वो ये कि आदमी को कभी भी मजलिस के बीच में आकर नहीं बैठना चाहिए।
इसका क्या मतलब है? अहले इल्म ने कई मतलब बताए, उसमें से एक मतलब यह है कि आदमी को मजलिस जमी हुई है तो बिल्कुल बीच में आकर नहीं बैठना चाहिए। आप बैठ रहे हैं, बैठते बैठते ऐसे हुआ कि लोगों के बैठने के नतीजे में आप बीच में हो गए तो कोई आयब की बात नहीं, लेकिन आप पीछे से आए और आकर बीच में बैठे बिल्कुल मजलिस के बीच में, इससे मना किया गया है। और यह बात जैसे मैंने कहा रिवायत अगर साबित है सुनन तिर्मिजी की तो फिर यकीनन हराम है, नाजायज है, और अगर यह रिवायत साबित नहीं है तो फिर आदमी को अपने तौर पर इससे परहेज कर लेना चाहिए। इसलिए कि बहरहाल इसमें एक बात तो होती है, जैसे मैंने कहा मजलिस को डिस्टर्ब करके आप आते हैं, बीच में आप बैठते हैं तो वो चाहते हैं कि सारे लोगों की तवज्जो आपकी तरफ रहे, ये सब चीजें वैसे भी शरीयत में नापसंदीदा, इसलिए आदमी को इस बात से परहेज करना चाहिए। अच्छा, इस्लामी शरीयत ने एक और अदब भी सिखाया हम और आपको, और वह अदब यह है कि कोई आदमी एक जगह पर बैठा है, कोई आदमी अगर जगह पर बैठा है, वो उठकर जा रहा है किसी जरूरत के तहत, वापस लौट कर आए तो उस जगह बैठने का वही सबसे ज्यादा मुस्तहिक होगा। जैसे मस्जिद के अंदर हो या मजलिस के अंदर, घर के अंदर भी आपके कोई बैठक है, आदमी बैठा हुआ मजलिस में शरीक है, सुन रहा है, गुफ्तगू कर रहा है, अचानक उसे जरूरत पेश आ गई, इस्तिंजा की जरूरत, या हमारे जमाने में मोबाइल की जरूरत लोगों को पेश आ जाती है, बाहर निकलते हैं। अगर वो आदमी निकला है और वापस लौट कर आता है तो वो जगह उसी की है, ये नहीं कह सकते आप तो उठकर चले गए थे इसलिए मैं बैठ गया, नहीं कह सकते। नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात अदब के बाब से हम और आपको सिखाई है कि कोई आदमी अगर इदा काम अहदुकुम मिन मजलिसी थुम्मा रजअ इलैहि फहुवा अहक्कु बिह, कोई आदमी मजलिस में उठकर जाए फिर वापस लौट कर आए तो उस बैठक उस जगह का वही सबसे ज्यादा मुस्तहिक है। यह भी अदब है, हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए। इसीलिए बाज़ोकात ऐसा होता है, हमने देखा है कि कोई आदमी उठकर जा रहा है तो लोग फौरन पूछ लेते हैं, भाई वापस आ रहे हैं आप, वापस आ रहे हैं, उनको पूछ लेते हैं, ऐसा होता है कि जाने वाले को पूछ लेते हैं आप वापस आ रहे हैं, अगर वो कहता है कि नहीं तो फिर आगे बैठकर बैठ जाते हैं आगे, और अगर वो कहता है वापस लौट कर आने वाले हैं तो जगह छोड़ देते हैं। ये अच्छा है कि आप पूछ लें जाने वाले से कि वापस आप लौट कर आने वाले हैं कि नहीं। इससे ये मसला भी मालूम हुआ कि अगर मजलिस में आप सामने बैठे हुए थे, किसी जरूरत के लिए मजबूरन आपको बाहर जाना पड़ा और फिर आप लोगों के बीच में से आकर वहां बैठते हैं तो यह आयब नहीं है। अगर आप आखिर में आके सामने गर्दनें फलांग कराते हैं तो यह अच्छा नहीं है, लेकिन आप बैठे हुए थे किसी जरूरत के लिए गए, वापस लौट कर अपनी जगह पे आते हैं तो यह कोई आयब की बात नहीं है। यह मसला भी इसी हदीस से हम और आपको मालूम होता है। मजलिस के आदाब में से एक बड़ा अहम अदब है, और यह मजलिस का भी अदब है, रास्ता चलते हुए भी अदब है। वह अदब यह है, कहीं दो लोग बैठे हुए हो तो तीसरे आदमी को दो के बीच में आना नहीं चाहिए। दो लोग बैठे हुए बातचीत कर रहे हैं या दो लोग रास्ते में बातचीत करते हुए चल रहे हैं, तीसरा आदमी आए तो या तो उनके दाएं या उनके बाएं हो जाए, उन दोनों के बीच में नहीं आना चाहिए तीसरे आदमी को। यह इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ बड़ा अहम अदब है। दो लोग बैठे हुए बातचीत कर रहे हैं मजलिस में, कहीं भी मस्जिद में बैठे हुए आप आ रहे हैं, आप उनके दाएं बैठ जाए, आप उनके बाएं बैठ जाए, दो के बीच में ना जाए। नबी अलैहिस्सलाम ने इस बात से मना फरमाया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं لا يحل لرجل ان يفرق بين اثنين الا باذنهما। हां, आप चाहें तो इजाजत ले सकते, भाई मैं यहां बैठ सकता हूं मैं, खासतौर पर उस वक्त जब आपको अंदाजा हो कि मेरे बैठने से फर्क नहीं पड़ेगा तब इजाजत तलब करें। कई बार लगता है कि दो अच्छे दोस्त हैं, दो करीबी दोस्त हैं, दो एक दूसरे के पार्टनर हैं, कोई भी उनके अंदर कोई मुनासिबत है, वो दोनों साथ हैं, वहां बीच में घुसने की कोशिश नहीं करनी चाहिए आदमी को। मजलिस का यह भी अदब है, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है। एक अदब इस्लामी शरीयत ने यह भी सिखाया है कि मजलिस में अगर हम बैठें तो इस बात का भी ख्याल रखें कि पूरी मजलिस में तीन लोग हैं, तीन लोगों की बैठक है तो दो लोगों को आपस में सरगोशी नहीं करनी चाहिए, कानाफूसी नहीं करनी चाहिए, या दूसरी जबान में बात नहीं करना चाहिए जिसे तीसरा ना समझता हो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमा इदा कुंतुम सलाथ फला यतनाजसनान दून सालिथ मिन अजली अन्न दालिक युहज़िनुहु, जब तुम में तीन लोग रहो तो दो आदमियों को आपस में कानाफूसी नहीं करना चाहिए, सरगोशी नहीं करना चाहिए, इसलिए कि उसकी वजह से तीसरे आदमी गमजदा होता है, तीसरे आदमी को तकलीफ होती है। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह भी सिखाया है कि हम इस बात का ख्याल रखें
कि हम एक दूसरे के साथ मामला करते हुए एक दूसरे के दिल का ख्याल रखें कि हर्ज ना हो। अलबत्ता मजलिस में चार लोग हों, आप दोनों कोई बात कर लें, वो दोनों कोई बात कर लें, पांच लोग हों, दस लोग हों और उसमें आप दोनों कुछ गुफ्तगू कर लें तो जायज है, छूट है। लेकिन फिर भी अगर आदमी उससे भी परहेज कर ले जिससे बदगुमानी पैदा हो सकती है तो यह ज्यादा बेहतर है। और एक अदब यह भी है कि आदमी को चाहिए कि मजलिस में शरीक हो तो उन तमाम गलतियों से बचे जिनसे इस्लामी शरीयत मजलिसों की गलतियां कहती है। गीबत, जासूसी, एक लोगों की ऐब तलाशी करना, ये कोशिश करना कि लोगों के बारे में जो भी गलत चीजें मालूम हो सकती मालूम करे ताकि लोगों में फैलाए, ऐसी जितनी गलतियां होती हैं जो मजलिसों में आमतौर पर गलतियां होती हैं, इन गलतियों से आदमी को परहेज करना चाहिए, इन गलतियों से आदमी को परहेज करना चाहिए। मजलिस में आप शरीक हैं लेकिन आप गीबत नहीं करेंगे, आप जासूसी नहीं करेंगे, आप जो है मजलिस में इसलिए शरीक नहीं होंगे कि यहां की बातें दूसरी जगह नकल करें, और मजलिस में इस मकसद से नहीं आएंगे कि वहां खलल पैदा करें, लोगों को आपस में लड़ाएं। जितनी ये ममनुआ बातें हैं इन तमाम बातों से आदमी को परहेज करना चाहिए। और आखिरी बात जो इस हवाले से कहना चाहते हैं वो ये कि आप ये बात याद रखें कि किसी मजलिस में कोई गुफ्तगू होती है तो वो अमानत होती है। मजलिस की बात बाहर नकल करना ये खियानत होती है, इल्ला ही कि आप इजाजत ले लें या ऐसी मजलिस है जहां कोई बात नकल करने पे पाबंदी ना हो, वरना असल यही है कि किसी भी मजलिस की बात दूसरी जगह नकल नहीं करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक कहा कोई आदमी अगर बात करे और बात करते हुए दाएं बाएं देखकर आपको बात करे तो आपको समझ जाना चाहिए कि यह राज है जो मुझे बता नहीं सकता, मैं किसी तीसरे को बता नहीं सकता। तो मजलिस अमानत है, इसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। और आखिरी बात, मजलिस जब भी खत्म हो मजलिस के कफारे की दुआ जरूर पढ़नी चाहिए, मजलिस के कफारे की दुआ जरूर पढ़ना चाहिए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। हत्ता कि वो दीनी मजलिस क्यों ना हो, वो दीनी मजलिस क्यों ना हो, आदमी को कफारतुल मजलिस की दुआ जो है जरूर पढ़नी चाहिए। ये कुछ मुंतखब आदाब थे जिनका ताल्लुक मजलिस से मुताल्लिक था। आदाब हमारी और आपकी जिंदगी संवारते हैं, हमारी और आपकी शख्सियत को निखारते हैं, और इन आदाब की पाबंदी की वजह से हमारी जात से जो दुनिया का नुकसान गैर शोरी तौर पर हो सकता है उस नुकसान से हम और आप लोगों को बचा लेते हैं। और कई मरतबा ऐसा होता है कि ये बज़ाहिर छोटे छोटे आदाब हैं लेकिन इन छोटे छोटे आदाब की पाबंदी की वजह से बड़े बड़े नुकसान से हम और आप बच सकते हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को इन आदाब की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।